सर हाथ खड़ा कर देंगे जो पहले उम्र आगे आ जाए। 11 हैं सर, तो 2 पहुंच नहीं सके, आगे आ जाए आप। माशाल्लाह बड़े अच्छे लोग चुने आप। अच्छा सर, मेरी काइंड ऑफ ये आपने खुद चुने? जी सर, कुछ ग्रुप मेंबर्स की ख्वाहिश थी कि इस ग्रुप को ज्वाइन करना है, तो और अमानत साहब ने कुछ डिप्यूट किया सर ग्रुप में। और आप इनके लीडर हैं? जी सर। संजीदा से लीडर आपको मिले आप इनके पीछे चल पड़े, मेरी काम शायद संजीदगी से करना चाहिए। जी सर। सर चलिए, राइट सर, दी सब्जेक्ट दैट वी हैव सेलेक्टेड फॉर आर रिसर्च और इज द इम्प्रूविंग एम्प्लॉइज परफॉर्मेंस इन मीडिया हाउस ऑफ जांग ग्रुप। नेक्स्ट, दीज आर द ग्रुप मेंबर्स ऑफ आर प्रोजेक्ट। एज यू जेंटलमैन ऑल नो दैट द एम्प्लॉइज द फॉर्म। थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दे, जब आप कहते हैं मीडिया ग्रुप, सर वी हैव फोकस्ड ऑन द प्रिंट एंड द टेलीविजन मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक प्रिंट एंड इलेक्ट्रॉनिक जी शामिल पूरा ग्रुप, पूरे ग्रुप में से हमने जो है पिंडी बेस्ड जो इनकी सिचुएशन है उनको फोकस किया। एज आई टेलिंग यू दैट एम्प्लॉइज फ्रॉम द बैक बोन ऑफ एनी ऑर्गेनाइजेशन एंड देयर हैज बीन अ लॉट ऑफ एम्फेसिस एंड सिग्निफिकेंस ऑफ द एम्प्लॉइज इन द वर्ल्ड ऑफ मार्केट एंड दे आर नाउ रियली ऑक्यूपाइंग द सेंटर स्टेज ऑफ एनी ऑर्गेनाइजेशन। द कॉर्पोरेट सेक्टर नाउडेज they are focusing on to retaining only the high performers. This study is an effort to analyze the factors of motivation, reward and recognition on the employee factor. Every kind of our teacher, we had in fact initially selected a very wide scope and which he thought was not in the capacity of the group to complete it within the semester that was allotted to us. So our focus is only on the motivation, reward and recognition. Next please. The objective of the project is to study and analyze the effect of motivation, reward and recognition on the performance of the employees and media office of Jang Group with a view to suggesting improvement for achieving higher employees' performance. Next. Now the research framework that we have selected is, we see the dependent variable is the improving employees performance in the media house of the Jang Group, and we have only gone for the 2 independent variable, and that is the motivation, reward and recognition. Next. Now when we go on to the motivation, we are going reward, to reward se kya matlab hai? Pardon sir, reward se kya matlab hai? रिवॉर्ड्स को आगे सर मैं कवर करूंगा, इफ यू अलाउ। इन द मोटिवेशन वी आर गोइंग टू सी टू फॉर्म द बैकग्राउंड ऑफ द स्टडी एंड वी आर गोइंग टू सी द इम्पॉर्टेंट मोटिवेशन थ्योरीज, वी आर गोइंग टू सी द मेजर टाइप्स ऑफ द मोटिवेशन। नो मोर देन 2 पेजेस, राइट सर। ऑन हैविंग स्टडीड दिस, वी विल देन फॉर्मुलेट ए क्वेश्चनर रिगार्डिंग टू द मोटिवेशन, its hypothesis and objective. Next, please. Then we will go and study the second factor, that is the reward and recognition. In that we are going to study the individual incentive, special incentive program, sale compensation, group and team incentive and organization incentive. What all we are going to see in that is tabulated in the slide. Next, please. In the reward and recognition, for example, the question that we can ask is there a relation of reward and recognition with the performance of the employees? Yes, there is a relationship. Motivation ko aap define kar liye, motivation ka wo zarur karunga sir jab pure uske paper ke upar aayenge na sir, ab to hum sirf aapko
वो जिस प्रेजेंट कर रहे हैं अपने राइट राइट मोटिवेशन इज बेसिकली ए विल टू परफॉर्म विद ए पॉजिटिव सर डेफिनेशन नहीं पूछ रहा मैं ये सिर्फ पूछ रहा हूं उसके अंदर आप मोटिवेशन को पीछे जाइए कैसे मेजर करेंगे टू मोटिवेटेड है या नहीं सर मोटिवेशन को बेसिकली वी विल रिलेट टू द मेजर टर्म ऑफ द इंडिविजुअल सेटिस्फैक्शन रिगार्डिंग हिज जॉब इफ ही सेटिस्फाइड एंड परफॉर्मिंग वेल दैट वॉज ए मेजर फॉर अस इफ द इंडिविजुअल इज मोटिवेटेड टू टेक फॉर एग्जाम्पल इफ आई हैव एम्प्लॉयड ए फाइनेंस क्वालिफाइड पर्सन ऑन द कॉल सेंटर He is not motivated to do. He is doing that job because of my fault that I have employed him on a wrong place. I would have placed him into the finance department where he would love to do that job and he would be seeking some growth in that, professional growth in that capacity. His experience, skills, knowledge has not been utilized at the call center. Next. Next. Sir. देखिए जो मेरा सवाल है ना वो थोड़ा सा है आपके गाइडेंस के लिए आगे सर राइट सर राइट नहीं नहीं सर बिल क्वेश्चन somebody would ask obviously is this question कि आप कह रहे हैं कि मोटिवेशन का इम्पैक्ट किस चीज़ पे होगा ठीक है तो उसमें जो पहला सवाल ही कर रहा हूँ कि वो मोटिवेशन आप एक उसका लेवल मेजर कर किसी तरह आएंगे ना सर वो टू क्वेश्चन है मेजर करके आएंगे जी सर जैसे मेरा सिर्फ ये सवाल है तो ये आपकी रिपोर्ट में ये चीज पूरी होनी चाहिए राइट सर वी विल डू दैट वी विल डू दैट Right in the reward and recognition, just to for an example, says we have written a question hypothesis. Reward and recognition has significant impact on the employee's performance, and within that, the objective would be to find the impact of reward and recognition on the employee's performance. Next, right data collection method we have gone for the primary method in that we have gone into the probability sampling and further. We would go on stratified sampling technique to collect the data, and within that, we will also use a non-probability sampling suiting our convenience. In the secondary method, we will go for the judgment method. In that, we have already shortlisted 2 to 3 HR expert of various organization. From where we will get their expert opinion on these two particular subjects. We have also consulted couple of research paper and journal to form the background of the study and find out the gaps in that study. Then of course a very convenient tool that is the internet where we are going to see the published material for our guidance to prepare our study. Next. Now where are we? Current status. We have carried out the collection regarding the study material. We have studied and analyzed the published material. Preliminary meeting with the HR group's head of Jang group and the NADRA that has been planned, coordinated. HR head of the Jang group and NADRA are in contact for their expert opinion on our subject. Then we are in the process of identification of target population sampling design and size that we are going to do next please. Formulation of research question is in progress. Further, the efforts are in hand to complete our entire project by end January next year. Next please. Any questions? सवाल कोई नहीं है मैं रिपोर्ट आप अच्छी करेंगे तो जी अच्छे नंबर लग जाएंगे टू बी वेरी ऑनेस्ट विद यू दिस वॉट एवर आई हैव प्रेजेंटेड दिस इज द वर्क इन द इनिशियल 2-3 वीक्स
and I prepared it and right in the morning at 4, and I was busy in making the slides. So sorry if you have find some sketchy work in between. So we can सर इसमें हमारे से ना सबसे बड़ा डिफिकल्ट जो प्रॉब्लम है फेस हुआ है वो ये है कि कलेक्शन एंड फ्रीक्वेंट मीटिंग विद दी ग्रुप मेंबर्स जो हैं वो नहीं हो पाई मेनली बिकॉज ऑफ माय ओन कमिटमेंट वाज दो तीन ऐसे मेजर असाइनमेंट थे वो आई कुड कम टू द ऑफिस आफ्टर अबाउट फोर नहीं इंशाल्लाह वो सर दैट टास्क इज ओवर I think I can steer them well to the problem. Everybody is working, sir. Yes, sir. Yes, sir. खड़े हो खड़े हो जाए ना आप तो रेचल आपके अंदर सर के साथ अच्छा आपने क्या काम किया इसके ऊपर सर मैंने लिटरेचर रिव्यू किया है अच्छा और उसके साथ साथ कुछ पढ़े जी आपने कितने आर्टिकल पढ़े मैंने 3 आर्टिकल पढ़े 3 उसकी थ्योरी पढ़ी है और उसके साथ जो रेलेवेंट जो उन्होंने उसके अंदर मेंशन किया हुआ था कि हायरार्की ऑफ नीड्स जो थ्योरी है 5 नीड्स है सर नीचे सबसे ज्यादा कौन सी है वो फिजियोलॉजिकल फिजियोलॉजी उसके बाद फिर सेफ्टी है उसके बाद फिर सोशल नीड्स हैं और उसके बाद फिर एस्टीम एंड रिकॉग्निशन है और फिर एक्चुअलाइजेशन है सर सर बिजी है लेकिन यू वोंट फाइंड एनी फ्लॉ अदरवाइज इंशाल्लाह ऑल मैंने वो बताया ना सर दे हैव यू नो डिजायर्ड के जी नंबर ऑफ टाइम हम इकट्ठे हो पाए व्हाट आई बीन डूइंग इज दैट डूइंग माय पार्ट ऑफ द वर्क एंड शेयरिंग इट ऑन द ग्रुप एंड द ग्रुप मेंबर हैव बीन इनकॉर्पोरेटिंग देयर इनपुट इनटू इट द ओनली थिंग इज दैट वी हैव नॉट बीन एबल टू फाइंड टाइम टू सिट टुगेदर टू मेक द फाइल इंडिविजुअली अपना काम कर रहे हैं आपकी गाइडेंस और करण साहब की लीडरशिप में हम इंशाल्लाह सारे बंदे अच्छे रखे हैं अभी सर पूरी कैपेबिलिटी एक्सप्लोर नहीं हो सकी सर वो इसमें ना सर मुझे पढ़ते पढ़ते ना एक जोक उसमें किसी ने शेयर किया तो आई आस्क्ड हिम जिस के मोटिवेशन का मैं जिस तरह सवाल एक्सपेक्ट कर रहा था कहता है यार वो इस तरह है कि अगर आपने एम्प्लॉयज़ की मोटिवेशन बॉस के साथ देखनी है ना तो उसको कहें कि पहले जाके ना आप जॉब जॉब ज्वाइन करते हैं ना तो सबसे पहला जाके ना आप बॉस से जो है ना अपने हाउस का जो है ना लोन की दरख्वास्त दे दें अगर आपको वो लोन अप्रूव हो गया तो यू वुड स्टार्ट लविंग योर जॉब उसके बाद जो है अगर कहते हैं फर्दर आपने मोटिवेट होना है जॉब तो फिर आप जो है ना उसकी शादी करवा दें उस एम्प्लॉय की तो फिर तो उसको जॉब के अलावा कोई और काम सूझना ही नहीं है तो वो कम्प्लीटली मोटिवेटेड होगा अपने काम के लिए सही बात तो आपके पास कोई नए मुलाजिम आए हैं सर इस जगह नहीं है सर थैंक यू वेरी मच Is there one more?